झाड़ू 90% बता रहा हूँ। झाड़ू कौन देना है ना। किसने कॉलोनी बनाई है? कॉलोनी किसने बनाई नहीं है? बोलो कॉलोनी किसने काटा है? हाँ। किसने किसने काटा यहाँ था, किसने कब्जा करे हैं? हाँ बताओ। बता दो, कुछ तो बता निकलने दो। का रास्ता नहीं है। क्या आपकी दोबारा जी दुकान तो देख लेना बंद यहाँ पर क्या होगा। क्या होगा? दिन मकान करके देंगे। कौन बोला है? कुछ तो करीब जाए थोड़ा की जाएगा। तो चलो गिरवी रख रहे हैं, कर्जा माफ करवा रहे हैं, ठीक है, देश जाएगा गुलाम के तरफ। और दूसरी तरफ केजरीवाल जी जो है सड़क बनवा दिए, पानी इतना था उठा करवा दिए। दूसरी बात ये है कि बस फ्री कर दिए, लाइटें फ्री कर दिए, और क्या है तो दारू का डबल पे वो कर दिए। वो बजट का पैसा कहाँ से निकलेगा? दारू भी फ्री कर दी। वो किसके ऊपर आएगा? तुम्हारे ऊपर। फिर एकदम मालामाल कौन हो रहा है? साहब झाड़ू देखो, पार्टी आ रही है। कौन सी पार्टी है? हवा लेना देना सड़क से और पानी से और लाइट से। हमें कोई लेना देना आपका विश्वास आदर भी है, ईमान भी है, गरीबों का सम्मान भी है। उसके बिना जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी